देवी और सजनों, भाइयों और बहनों, देखिए, हर घर में कुछ ना कुछ रिपेयर की जरूरत पड़ती है। कहीं एसी नहीं चल रहा होता है तो कहीं टीवी बंद पड़ा हुआ है, किसी का फ्रिज कूलिंग नहीं कर रहा है, तो किसी के 2 हफ्ते से मोबाइल टूटा पड़ा हुआ है। अब घर में कुछ भी रिपेयर करना हो, बस जस्ट डायल को याद कीजिए, सर्च फॉर व्हाट यू वांट, रेटिंग्स चेक कीजिए, 1 क्लिक, जॉब डन। और देखिए, इधर उधर मत पूछिए, ये जेडी से पूछिए। यू कैन ऑल्सो कॉल अस 10 times 8, यानी 8888888, या फिर लॉग ऑन कीजिए justdial.com, 1 क्लिक, जॉब डन।